अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल डिलीशियस मील्स। इस दुआ के साथ रेसिपी शुरू करती हूँ कि अल्लाह पाक आपके रिस्क में बरकत दे आमीन सुम्मा आमीन। तो आज मैं आप सबके साथ मौसमी तब्दीली में होने वाले खांसी नज़ला ज़ुकाम के लिए परफेक्ट सी रेमेडी शेयर करने लगी हूँ। तो चलिए विदाउट टाइम वेस्ट किए स्टार्ट कर लेते हैं आज की अपनी ये कमाल की रेमेडी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले मैंने एक सॉस पैन के अंदर शामिल कर लिया है तकरीबन 2 कप के बराबर पानी। आपने फ्लेम को मीडियम पर एडजस्ट कर लेने के बाद पानी को बस हल्का सा गर्म कर लेना है। जब कुछ इस तरह से पानी के अंदर छोटे छोटे से बबल्स बनना दिखाई दे तो उस पॉइंट पर मैं इसके अंदर 2 मेन इंग्रेडिएंट्स को ऐड करूंगी। तो सबसे पहले 2 अदद हरी इलायचियों को शामिल कर लें और उसके बाद मैंने 1 अदद दालचीनी के टुकड़े को छोटे छोटे पीसेस में तोड़कर शामिल कर लिया है। मीडियम फ्लेम पर ही अब हम इन दोनों इंग्रेडिएंट्स को इतना अच्छा बॉईल करेंगे कि पानी का कलर भी चेंज हो जाए और दूसरा ये कि पानी के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त सा अरोमा भी डेवलप हो जाएगा। मौसमी तब्दीली से होने वाली खांसी नज़ला ज़ुकाम के लिए ये रेमेडी बहुत ही परफेक्ट है क्योंकि आजकल मौसम काफ़ी हद तक चेंज हो रहा है। कभी बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है और अगले ही दिन बारिशें और सर्दी लगना शुरू होती है, जिसकी वजह से बच्चे और बड़ी सभी इफेक्टेड है। तो आप इस तरीके से रोज़ाना रात को सोने से पहले कावा बनाकर पियेंगे तो इंशाल्लाह आपके तमाम वायरल इश्यूज जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। तो कुछ इस तरीके से मैंने पानी, हरी इलायची और दालचीनी के टुकड़ों को अच्छा सा बॉईल कर लिया है तकरीबन 5 मिनट के लिए। आप देख सकते हैं कि पानी जो है वो भी हाफ रिड्यूस हो चुका है। मैंने इसके अंदर 2 कप के बराबर पानी शामिल किया था और अब ये तकरीबन 1 कप के बराबर रह गया है। नेक्स्ट इसके अंदर मैं शामिल कर रही हूँ स्वीटनर के तौर पर थोड़ी सी चीनी। ये तकरीबन हाफ टी स्पून के बराबर है। चीनी को आप एक बार अच्छा सा मिक्स कर लें ताकि ये पानी के अंदर मुकम्मल तरह से डिसॉल्व हो जाए। इस पॉइंट पर आप देख सकते हैं कि पानी के अंदर अच्छा सा जोश आ चुका है और इसके अलावा चीनी भी मुकम्मल तरह से डिसॉल्व हो चुकी है। तो अब आप फ्लेम को ऑफ करके इसके अंदर लास्ट इंग्रेडिएंट में शामिल करने लगी हूँ जो कि पेशावरी पत्ती है और ये तकरीबन 1 टीस्पून के बराबर मैंने शामिल की है। चलिए अब आपने पतीले को कवर करके छोड़ देना है ताकि ये कहवा अपनी ही स्टीम में पकता रहे तकरीबन 5 मिनट के लिए। 5 मिनट के अंदर अंदर आप देखिएगा कि बहुत ही बेहतरीन और खुशबूदार और खुश रंग जायके के साथ हमारा बेहतरीन सा पेशावरी कहवा बन के रेडी हो जाएगा। मैंने पहले भी अपने चैनल पर विंटर टी के लिहाज से एक प्लेलिस्ट क्रिएट की है, उसके अंदर डिफरेंट रेसिपीज आपको कहवे से रिलेटेड मिल जाएंगी, तो आपने उस प्लेलिस्ट को भी एक बार जरूर देख लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने तमाम कहवे को अच्छे से स्ट्रेन करके प्याली के अंदर निकाल लिया है। इस कहवे को पीने का तरीका ये है कि रात को सोने से पहले आपने इस कहवे का 1 कप और अगर आप छोटे बच्चों को दे रहे हो तो हाफ कप के बराबर इस कहवे का उनके लिए इनफ होगा। कहवा पीने के बाद आपने अपने आप को अच्छे से कवर करके सोना है ताकि आप जब सुबह उठें तो अपने आप को काफ़ी ज़्यादा हेल्दी और फिट महसूस करें। इंशाल्लाह जब आप इस तरह से कहवा बनाकर कंज्यूम करेंगे तो आपका जो भी वायरल इन्फेक्शन है वो कुछ ही दिनों के अंदर ख़त्म हो जाएगा। इसके साथ साथ अगर आपको मेरी आज की ये रेमेडी पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, इसे शेयर करें, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलती हूँ अगली वीडियो में एक न्यू और ईजी रेसिपी के साथ, तब तक फी अमान अल्लाह।